फिर इस वीडियो में हम क्या बोला इसको, और इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं क्या है। तो यार इस वीडियो में हम करेंगे फर्स्ट टाइम अपने चैनल पे इस का है, हाँ, हॉनर बैंड 5i की अनबॉक्सिंग। तो यार देखते हैं कैसा है ये, क्या क्या मिलता है इसमें। और तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। करने से पहले गाइस इधर ना ऐसा ना एक ना सब्सक्राइब का बटन आएगा नीचे, उस पर क्या कहते हैं क्लिक कर दो। और उसके बाद इधर बेल आइकन भी आएगा एक, उसको टन करके दबा देना, ऑल पे सेट कर लेना, जिससे आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो यार चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या दिक्कत हो रही है, ये है हॉनर बैंड 5i। तो यार मैंने इसको एक बारी पहले खोल लिया था, तो देखा नीचे से, लेकिन ज़्यादा नहीं देखा, अब अच्छे से देखूँगा। तो यार चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो यार पहले इंट्रो एंजॉय कर लो। But that's all right. Hush. चलो इसको खोलते हैं। वैसे पहले बॉक्स दिखा देता हूँ आपको कैसा इसका। ये ब्लूटूथ के साथ है और मेड इन चाइना है, और 9 वर्कआउट मोड्स हैं, वाटर रजिस्टर्ड है 50 मीटर तक, और स्मार्ट नोटिफिकेशंस, कॉल, मैसेजेस, हार्ट रेट मॉनिटर है, और साइंटिफिक स्लीप मॉनिटर विद क्या है स्लीप स्टेजेस, प्लग एंड चार्ज। तो यार चलो इसको एक बार खोल लेते हैं। ये वॉच आ गई, चलो इसके बारे में बाद में बात करेंगे, पहले देख लेते हैं बॉक्स में क्या है। तो गाइस कुछ चीज़ें निकली है। ये तो इसको कैसे चार्ज करते हैं, और ये यूज़र गाइड, वैसे तो चाइनीज़ में, और किसी इंडियन को इसकी ज़रूरत भी नहीं है। वारंटी कार्ड, हाँ इसकी ज़रूरत हो जाती है, कभी कभार पड़ जाती है। वारंटी कार्ड तो सारी ऑलमोस्ट लैंग्वेजेस में है। तो यार बात कर लेते हैं वॉच की। तो वॉच मैंने ऑन करके रख ली थी, काफ़ी अच्छी है वैसे तो वॉच। ये देखो भाई, फोकस कर जा, फोकस फोकस फोकस। हाँ तो गाइस ये देखो ये वॉच है भाई, हार्ट रेट ये सब मैंने इसको फ़ोन के साथ कनेक्ट कर लिया है। और इसमें मोर फेसेस चेंज हो जाते हैं। तो यार इसके ऐप का नाम है हवाई ऐप। तो यार अगली वीडियो उसी पे ही आएगी, और मैं आपको एक ये बस इसका कनेक्ट करने का, ये आसानी से कनेक्ट हो जाती है। और गाइस ये देखो इसका बैंड उतारने, या हॉनर बैंड 5 जैसी नहीं है कि उसको पहले चिप खोलो फिर वो निकालेगा, बस इधर ना ये देखो गाइस इधर एक बटन है, इसको दबाओ और बस अलग हो जाती है। ये इधर एक बटन है, इसको दबाओ खींच दो, अलग हो जाती है। ये छोटी सी है भाई ये, हाँ लेकिन मेरे को इन सब वॉचेस का ये क्या कहते हैं हार्ट रेट मॉनिटर ये गलत लगता है। देखो गाइस यार बात करें इसके डिस्प्ले की, लेकिन यार हॉनर बैंड 5 का डिस्प्ले इससे बड़ा होता है। मी बैंड 4 का या 5 का इससे इतना ही होता है, ज़्यादा बड़ा नहीं होता। हाँ तो गाइस बात करें इसकी बैंड की, तो बैंड की क्वालिटी ठीक ठाक है, ज़्यादा कुछ बढ़िया भी नहीं है। तो भाई रेट की बात करें तो ये है 1700 रुपये की। हॉनर बैंड 5i है, कलर है मीट्रॉइड ब्लैक। तो यार ये वाटर प्रूफ है, हवाई टेक्नोलॉजी है इसमें। तो गाइस अभी ऐसी है, चलो मैं आपको एक बारी चार्जिंग पे लगा के दिखा देता हूँ कैसी है ये चार्जिंग।
चार्ज होती है। उल्टा लगा रहा हूँ, ये देखो उल्टा भी नहीं लगेगी ये, तो नहीं वो बहुत चाहिए। और एक बार स्क्रीन पर डबल टैप करने से पता लग जाता है कि टेम्परेचर क्या है और क्या कहते हैं इसका ब्लूटूथ से कनेक्ट है या नहीं है। तो आपको दिखा देता हूँ चार्जिंग पे कैसे लगाते हैं। ये है चार्जर, इसकी पिन हटा देनी है और इसको इस साइड से खोल लेना है। देख लो गाइस, खोल के देख लेना, इधर ना ये नीचे कुछ ऐसा लगाएगा सिल्वर सा, तो इसको कनेक्ट कर देना है और इसको कर देना है ऑन, और ये हो जाएगी चार्जिंग पे। तो गाइस ऐसे वाइब्रेट भी होती है ये काफ़ी अच्छी। तो अगली वीडियो इसके फीचर्स की आएगी, तो यार अभी फ़िलहाल तो निकाल लेते हैं। तो यार देखते हैं, बात करते हैं। गाइस यार वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, इस वीडियो को शेयर भी करना, और यार मिलता है आपसे बिल्कुल नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, एक और हेडफोन्स की अनबॉक्सिंग आ रही है बहुत जल्दी, अगली वीडियो इसी की ही आएगी। और बताना यार और गेम्स की वीडियो चाहिए आपको। तब तक के लिए बाय बाय।